तो हम लोग आज हम लोग स्कूल देखो हम जा रहे हैं। और देखो मैं स्कूल देखो खेल रहा हूँ। इधर देखो भूत का देखो, इधर हवेली है, इधर भूत लोग रहता है। और देखो हम भूत का हवेली घुस रहे हैं और देखो जाते हुए जा रहे हैं। देखो यह स्कूल है, इसी में रहता है भूत। इधर देखो, और ये देखो यहाँ पे पूजा होता है, गुरु जैसन करता है, खाना यहाँ पे होता है। देखो ये है जो लक्ष्मण रेखा है, यह है ना, ये लक्ष्मण रेखा है। और देखो ये देखो हम लोग का बाँध का नज़ारा देखो है। अब देखो दिखा रहे हैं, देखो ये देखो नया स्कूल देखो बनाए वाला, देखो उत्क्रमित मध्य विद्यालय भलुआ। और देखो सब दो टूटा है, ये देखो सब गेट टूटा है। और देखो यहाँ पे तो पढ़ाई नहीं होता है, सिर्फ यहाँ पे रात के भूत होता रहता है यहाँ पे। और देखो सब टूटा है गेट, देखो सब गेट टूटा है। और यहाँ पे रिपेयरिंग नहीं होता, डर से यहाँ पे रिपेयरिंग करने वाला डर से नहीं आता है, क्योंकि यहाँ पे भूत रहता है। और देखो इन लोग देखो एक्सरसाइज कर रहा है, देखो इन लोग देखो एक्सरसाइज कर रहा है। और देखो इधर का नज़ारा देखो कैसा है। और देखो वो छत पे जा रहे हैं, देखो ये छत पर देखो चला है, देखो नया वाला छत पे चला है। देखो मेरा रूम है, पहले मैं पढ़ते थे जब भी स्कूल में पढ़ते तब देखो मेरा ये क्लास था। और देखो ये स्कूल में चल रहा हूँ मैं। और इसमें तो पढ़ाई होता है, लेकिन इसमें पढ़ाई नहीं होता है, यह है ना, इसमें पढ़ाई नहीं होता है। फिर वहाँ पे एक्सरसाइज तो कर रहा है। और देखो दिखाते हैं, इधर देखो ये है, ये नटाड़ा है, देखो है, यहाँ से पूरा गांव जनाता है, भलुआ खनपुरा इंगटाड़ सब जनाता है। देखो हम जा रहे हैं नीचे। अब देखो ये बजरंगबली है, देखो यहाँ पे है ना बजरंगबली, ये हम पा रहे हैं। और देखो नीचे जा रहे हैं। और देखो यहाँ इस रूम में पढ़ाई होता है। और देखो बच्चा लोग यहाँ पे खेल रहा है, देखो अब देखो यहाँ पे चला है, देखो मेरा पूरा स्कूल के देखो नज़ारा कैसा है। स्कूल तो बहुत अच्छा खासा है, लेकिन पढ़ाई ठीक से नहीं यहाँ पे नहीं होता है। सब मास्टर लोग आता है, बस कुर्सी बैठ के सब रील देखता है। वीडियो बनाते हुए। और देखो भाई लोग फिर से देखो भूत हवेली में आ चुके हैं। देखो लग रहा है आप लोग को लगता डरावना जैसा लग ही रहा है। और जिस रास्ते से हम आए थे उसी रास्ते से हम जा रहे हैं नीचे। देखो रिटर्न हम जो नीचे जा रहे हैं, देखो जाते हुए देखो जा रहे हैं, देखो जा रहे हैं। तो किसने देखो गेट लगा दिया है, लगता कोई यहाँ पे चुड़ैल भूत लगो गेट लगा है। देखो हम डरती वो लोग खोल रहे हैं, देखो उसको जाना पड़ेगा। तो हेलो दोस्त, लाइक करो और सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाना ना भूलें। और कमेंट में ज़रूर लिखें कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा वीडियो।